हेलो गाइस, आज आपका फिर स्वागत है कालका ऑटो गैरेज में। जैसा कि मैं कम से कम 10-12 दिन से वीडियो नहीं बना पाया हूँ और ना ही वीडियो में अपलोड कर पाया हूँ अपने चैनल पे। तो थोड़ी समस्या आ गई थी मुझे, क्योंकि मेरी दुकान का इशू आ गया था, इसलिए थोड़ा टेंशन में था। तो मैं ना ही वीडियो बना पाया हूँ और ना ही मैं वीडियो अपलोड कर पाया हूँ। तो चलिए आज मैं आपके साथ में फिर एक बुलेट क्लासिक 350 के साथ में आपको बताता हूँ कि इसके अंदर कुछ ऐसी आवाज़ आ रही है जो हाइड्रोलिक की आवाज़ आती है। कि हाइड्रोलिक जब ढीले हो जाता है तो हाइड्रोलिक होता क्या है और हाइड्रोलिक किस तरीके से आवाज़ करता है और वो आवाज़ किस तरीके का साउंड आता है, वो आवाज़ हाइड्रोलिक की है या किसी और चीज़ की। तो मैं बताता हूँ, पहले आपको आवाज़ का साउंड सुनाता हूँ कि आवाज़ का साउंड किस तरीके का आ रहा है। चलिए आज पास में आइए, मैं बताता हूँ आपको। तो गाइस, आपने आवाज़ सुनी ली होगी, आवाज़ किस तरीके की आवाज़ आ रही है। ये टैपिट की आवाज़ है। इसके अंदर बहुत माइनर से हाइड्रोलिक के साथ में टैपिट काम करते हैं। तो ये टैपिट की आवाज़ नहीं है। तो इसका मैं कैसे कंफर्म करूं, तो इसके लिए मुझे इसको खोलना ही पड़ेगा। तो गाड़ी को मैं खोलता हूं और आपको लास्ट तक वीडियो में बताता हूँ इसके अंदर किस चीज़ की आवाज़ है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप किस तरीके से इसमें काम कर सकते हो। और जो आवाज़ का मैं आपको बिल्कुल मेन पॉइंट बता रहा हूँ, आवाज़ किस चीज़ की है वो मैं आपको बताता हूँ। ये ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ जो हो रही है ना, जो हाइड्रोलिक की आवाज़ है। चलिए मैं इसको खोलता हूँ अब आपके सामने। सबसे पहले अपन इसके टैपिट कवर खोलते हैं, हेड कवर। तो गाइस ये देखिए, इसका ये हाइड्रोलिक है ना, ये प्ले आ रहा है इसमें। इसका मैं हाइड्रोलिक चेंज करने वाला हूँ। हाइड्रोलिक में ज़्यादा प्ले है और इसमें बहुत माइनर है। प्ले इसमें भी है, ये देखिए, इसमें कम है, इसमें बहुत ज़्यादा प्ले। जो आवाज़ साउंड आ रहा था इस वजह से आ रहा था कुछ। ये देखिए, देख पा रहे हो, ये देखिए इतना हिला। ये देखिए, चलिए इसका मैग्नेट खोलता हूँ मैं। मैग्नेट कवर खोलने के बाद बताता हूँ आपको। कर दी, चालू कर दी, बंद कर दिया सर। गाड़ी चला रहा है, चल पहुँचा फिर लगाऊंगा ना। चलिए तो गाइस, इसका अपन मैग्नेट बाहर निकालते हैं। और मैग्नेट बाहर निकालने के बाद में इसके अंदर जो कैम शाफ्ट गियर लगे हुए हैं, क्योंकि कैम शाफ्ट नहीं आती इसके अंदर, कैम शाफ्ट गियर आते हैं। इसको कैम शाफ्ट की तरह बिल्कुल वैसे ही पोजीशन से उसको बनाया गया है। और अंदर कैम शाफ्ट की तरह एक तरफ उठा हुआ एक तरफ बैठा हुआ है। तो कैम शाफ्ट रहती है नॉर्मल गाड़ी की, वैसे ही इसके अंदर गियर जो लगे हुए हैं, जो मैं आपको बताऊंगा, अभी उनकी टाइमिंग मिलाऊंगा। उससे हाइड्रोलिक चलते हैं और कंट्रोल करते हैं हाइड्रोलिक, क्योंकि उसके अंदर टाइमिंग चेंज नहीं रहती है। ये सब कुछ जो हाइड्रोलिक से ही चलता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो 5 नंबर की एलंकी से प्लेट को आपको बाहर निकालना है।
जो 5 नंबर एलंकी से आप जो तीनों बोल्टों को बाहर निकाल लोगे, उसके बाद में आप इस जो गियर लगे हुए हैं जिसमें टाइमिंग मिली रहती है, वो भी आपको बहुत सावधानी से चेक करना है। उसमें मैं आपको बताऊंगा सेटिंग कैसे होती है उसकी, और सेटिंग करने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। और हाइड्रोलिक बदलते समय आपको बहुत विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि जब इसका आप वो निकालते हो, ब्लॉक और हेड को बाहर निकालोगे, तो उसमें आपको बहुत सावधानी बरतना पड़ेगी। मैं आपको बताऊंगा इसमें वीडियो में आपको सावधानी क्या उसको रखना है। आपको शिम का आप बिल्कुल विशेष ध्यान रखें। शिम लगती है प्लेट के पीछे जो गियर को रोकती है। ये वो देखा ना आपने, कैमशाफ्ट गियर यही है। ये डी कंप्रेसर्स का बहुत सही तरीके से काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसके दोनों गियरों को मैं बाहर निकालता हूँ और आपको बताता हूँ कि इसके अंदर क्या रहता है, किस तरीके से काम करती है। देखिए कैमशाफ्ट का बिल्कुल वही पोजीशन इसमें दी है कैमशाफ्ट वाली। ये डी कंप्रेसर रॉड की जो रॉड है वो है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सही निकली है। ये भी आपको चेक करना है फिटिंग करने से पहले, कहीं से कटा तो नहीं है, क्योंकि ये भी आवाज़ करता है कई बार। ये हाइड्रोलिक की जो मैं आप देख रहे हैं, उंगली से दबा रहा हूँ इसको, ये हाइड्रोलिक एक इसके ख़राब हो गए हैं, इनको मुझे चेंज करना है। इसको चेंज करने के लिए मैं देखते क्या क्या करता हूँ उसमें, और मेरे को इसका हेड ब्लॉक खोलना ही है। चलो हेड ब्लॉक खोलते हैं फिर आपको बताते हैं। तो वैसे हाइड्रोलिक मैंने नया मंगा लिया है। इसका हाइड्रोलिक बदलने के लिए मुझे ये पिन इसके अंदर लगी रहती है जो निकालना है बाहर। तो ये एलन की बोल्ट तो मैंने इसका खोल दिया है। तो इसका हाइड्रोलिक बदलने के लिए सबसे पहले इसके अंदर जो पिन लगी रहती है वो निकालना है। तो उसके लिए आपको देखो आप निकाल नहीं पाओगे, तो उसके अंदर बिल्कुल भी जगह नहीं दी है। तो उसके लिए मैंने एक जुगाड़ बनाई है जो मैं आपको पूरी वीडियो में दिखा दिया है। अब मैं देखिए इसके किस तरीके से इससे मैं वो निकालता हूँ। आप अगर ये पिन निकालते हो तो आपको बहुत सावधानी बरतना है। कुछ इस तरीके से प्लास आप ले लीजिएगा, जैसे मैंने जुगाड़ से इसको बनाया है, और आप इसको बहुत आसानी से निकाल सकते हो क्योंकि बहुत अंदर दी हुई है। देखिए ये पिन को मैंने पकड़ा और इसको प्लास से बहुत प्यार से इसको मैंने बाहर खींच लिया, क्योंकि इस पिन के अंदर उंगली नहीं जाती, हाथ नहीं चलता है, बहुत आसानी से इसको निकालना पड़ता है मुझे। और यदि अगर आप भी इसको निकालते हो अंदर ना चली जाए जी, उसको बहुत प्यार से आप इस तरीके से निकाल सकते हो जो मैंने जुगाड़ से बनाया है, जो मैंने खुद बना के लाया हूँ अभी। और उसको निकालने के लिए कुछ ऐसे ही प्लास का इस्तेमाल आपको करना पड़ेगा, क्योंकि सादा प्लास वहाँ नहीं जाएगा, नॉक प्लास वहाँ नहीं जाएगा, क्योंकि वो अंदर पिन टेढ़ी हुई लगी हुई है। चलिए